अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं बलोची कढ़ाई हाईवे स्टाइल, जिसके लिए 1 kg हम चिकन लेंगे। अनार दाना 1 टेबल स्पून, भुना पिसा ज़ीरा 1 टेबल स्पून, कुटी लाल मिर्च हाफ टेबल स्पून, 1 कप दही, धनिया पाउडर हाफ टेबल स्पून, गरम मसाला पाउडर हाफ टी स्पून, वन टेबल स्पून सॉल्ट, हाफ टी स्पून हल्दी, एक कप ऑयल, टू टेबल स्पून बटर, अनसॉल्टेड बटर लिया है मैंने यहाँ पर, एक अदद प्याज ले लेंगे बड़ी साइज़ की, उसे हम अच्छे से ब्लेंड करके रख लेंगे, प्यूरी बना लेंगे। चले आए बनाते हैं बलोची कढ़ाई। सबसे पहले हम ऑयल गरम कर लेंगे। चिकन फ्राई कर लेंगे इसमें। चिकन का कलर चेंज होने तक हम इसे फ्राई करेंगे 3 से 4 मिनट। प्याज की प्यूरी जो हमने रेडी की थी, चिकन का कलर चेंज होते ही हम वो ऐड कर देंगे। थोड़ा सा इसे भूनेंगे कि प्याज का कच्चापन निकल जाए। फिर हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट 2 टेबल स्पून, 1 टेबल स्पून हरी मिर्चों का पेस्ट,
पिसा हुआ ज़ीरा, हल्दी ऐड कर देंगे, नमक ऐड कर देंगे, कुटी हुई लाल मिर्चें ऐड करेंगे, अनार दाना ऐड कर देंगे, फ्रेश ब्लैक पेपर ऐड कर देंगे, ग्राइंड करके उसको, पिसा हुआ गरम मसाला ऐड कर देंगे, अच्छे से भुनाई करने के बाद इसको थोड़ी देर ढक्कन लगाकर 10 मिनट तक चिकन को गल जाने तक हम पकाएंगे। मीडियम आंच पर हम इसे कुक करेंगे 8 से 10 मिनट। जैसे ही ऑयल ऊपर आने लगेगा तो हम इसमें दही ऐड कर देंगे। दही ऐड करने के बाद अच्छे से इसकी भुनाई करने के बाद 5 मिनट इसको लो फ्लेम पर हम कुक करेंगे, पकाएंगे। पाँच मिनट बाद हम इसके अंदर बटर ऐड करके 2 मिनट दम पे रखेंगे। और हमारी बलोची कढ़ाई हाईवे स्टाइल रेडी है। ऊपर से हम इसे ग्रीन
चिलीज़ के साथ गार्निश करेंगे और गरम गरम नान के साथ पेश करेंगे।